तो दोस्तों पूरा टाइमिंग चेन नया लगाने के बाद एक भी पार्ट इसमें नहीं लगाया गया, जैसे कि ऑयल पंप का स्पॉकेट। देख सकते हैं आप इसकी कंडीशन कितनी ख़राब हो चुकी है, बिल्कुल कट गया है, बिल्कुल टूट गया है। देख सकते हैं आप, बिल्कुल ख़त्म हो चुका है। जो इसी के साथ इससे जो एक टाइमिंग का स्पॉकेट नहीं डालने के बाद इसमें ऑयल पंप गियर नहीं डाला, तो इसके साथ इसके टेंशनर पत्ती आ गया। देखो टेंशनर पत्ती में कितना ज़्यादा कट चुका है, बिल्कुल ख़त्म हो चुका है। और ये भी हमको न्यू देना पड़ेगा। और इसी के साथ देख सकते हो दोस्तों, टाइमिंग चेन बिल्कुल न्यू है, कोई दिक्कत नहीं इसमें टाइमिंग चेन। लेकिन टाइमिंग चेन बिल्कुल ख़राब हो चुका है, बिल्कुल ख़त्म हो चुका है। और इसी के साथ दोस्तों आपको मैं बताता हूँ, इसका जो ब्लॉक का गियर आता है, ब्लॉक गियर बिल्कुल ख़त्म हो चुका है, इसमें कुछ भी नहीं बचा है। देख सकते हैं ये बिल्कुल, इसकी कंडीशन बिल्कुल ख़त्म हो चुकी है। और इसी के साथ आगे का जो आपको स्पॉकेट आता है वो देख सकते हैं, आगे के स्पॉकेट में कितना एमरी आ चुका है। तो ऑयल पंप काम नहीं करने के कारण और इसके साथ टाइमिंग चेन इसका पूरा बर्बाद हो गया, ख़त्म हो गया। कि इसकी कंडीशन आपको मैं बताता हूँ कि ऑयल पंप की कंडीशन बिल्कुल ख़त्म हो चुकी है। और ऑयल पंप से हेड पे ऑयल भी नहीं चढ़ रहा था, तो इसमें टाइमिंग चेन का काफ़ी साउंड देखने को मिला। तो हम इसमें आज हम आपको दिखाते हैं, इसकी जो पुश रोड आती है, पुश रोड भी बिल्कुल ख़त्म हो चुका है। देख सकते हैं पुश रोड भी बिल्कुल ख़त्म है। और पुश रोड प्रेशर नहीं बनाने के कारण इसमें टाइमिंग चेन बार बार फेल हो जाता है, बार बार टाइमिंग चेंज करना पड़ता है। तो चलिए हम अब आपको दिखाते हैं, इसमें पूरा किट लगाएंगे हम, जो डायमंड कंपनी का आता है वो हम पूरा किट चेंज करेंगे। और चेंज करने के बाद आपको इसमें फिनिशिंग बताऊँगा, इसकी आवाज़ सुना के बताऊँगा कि इसमें आखिर में टाइमिंग चेन का आवाज़ बंद हुआ या नहीं हुआ। तो चलिए हम फटाफट आपको उसका शुरू करते हैं और फटाफट आपको दिखाते हैं जिसकी टाइमिंग चेन न्यू डालने के बाद कैसी फिनिशिंग आती है। तो चलिए जानते हैं। ये तो ये है ऑयल पंप की कंडीशन। देख सकते हैं बिल्कुल स्पॉकेट ख़त्म हो चुका है, बिल्कुल कट चुका है। चलिए हम फटाफट फिटिंग करते हैं। ये देखिए, इसमें हमने छोटा गियर, बड़ा गियर और इसकी टाइमिंग चेन और इसके साथ स्प्रिंग और पुश बटन आता है। ये रॉकमैन हीरो का टाइमिंग किट है। इसमें हमने ऑयल पंप स्पॉकेट लगा दिया और अब आपको टाइमिंग चेन फिटिंग करके दिखाते हैं। तो चलिए चलते फटाफट।
टाइमिंग चेन न्यू लगाने के बाद ये फिनिशिंग आती है, देख सकते हैं आप इस पे। और इसमें हमने पुश रोड चेंज किया, टेंशनर पत्ती चेंज किया, पूरा किट चेंज किया। तो देख सकते हैं आप इसकी टाइमिंग की कितनी बेहतरीन कंडीशन और कितनी मस्त फिनिशिंग आई, आप देख सकते हैं वीडियो में। तो चलिए आपको एक बार इसको फिटिंग करके आपको इसकी आवाज़ सुनाता हूँ। तो चलिए फटाफट फिटिंग करते हैं। तो गाइस हमने कंप्लीट फिटिंग कर दिया, टाइमिंग चेन न्यू डाल दिया और इसके अब आपको HF डीलक्स बाइक की आवाज़ सुनाता हूँ। जैसे कि हमने कुछ फुल टाइमिंग चेन डाला तो इसकी आपको एक बार आवाज़ सुनाता हूँ, बेहतरीन आवाज़ हो चुकी है। तो एक बार स्टार्ट करके आपको दिखाता हूँ। चलिए तो हम कुछ भी एक्स्ट्रा साउंड नहीं है इसमें, बिल्कुल आवाज़ ख़त्म हो चुका है टाइमिंग चेन का। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें और शेयर करें और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। और हमारे बाइक संबंधी वीडियो हम यूट्यूब चैनल पर आते रहते हैं। तो हमारे साथ ही हमारे फेसबुक पेज को भी फॉलो करें। तो चलिए तो थैंक यू दोस्तों, धन्यवाद, जय हिंद।